हम किसी से क्यों डरेंगे, खुदा ने जिगरा बहुत दिया है। कि हम किसी से क्यों डरेंगे, खुदा ने जिगरा बहुत दिया है। और जिसने भी हिमाकत की उलझने की, हमने उसे जमीन में ठोक दिया है। तुम क्या तुम्हारी औकात क्या, कि तुम क्या तुम्हारी औकात क्या। हमने बड़े से बड़े तूफान रोक दिए। लोगों से पूछो हैसियत हमारी, हमने तुम जैसे हजारों ठोक दिए।